This is the second paragraph of Lipizaner Ballerinas. Here are again five to twelve blanks that we have to fill. Blank number five is written above. Six, seven, eight, nine, ten, and eleven written above, and the twelfth blank is written below. Now let's read. The plateau of Karst on which Lipica is situated is rocky, and the archdukes' horses learn to pick up their feet. वो जगह जहाँ पर कास्ट वाक्य है लिपिका में वो पथरीली है और आर्च ट्यूब के घोड़ों ने सीख लिया है अपने पैरों को उठाना विच हेल्प डैम फ्रॉम देयर स्पेशल हाई स्टेपिंग गेट जिनसे उनको मदद मिली है उनके आला कदम की चाल की ओरिजिनली दीज हॉर्स वर ट्रेन फॉर वॉरफेयर इन विच अ लिपी स्टालियन कुड परफॉर्म एस्तानिशिंग मूवमेंट्स दर हकीकत इन घोड़ों को ट्रेन किया गया था जंगी जंग के लिए जहाँ पर लिपिस जैन स्टालियन परफॉर्म करती थी एक ख़ास किस्म की नकलो हरकत, अनलाइक एनी अदर हॉट्स बिल्क बरअक्स किसी भी दूसरे घोड़े के एंड सर्टेनली बियॉन्ड द एबिलिटीज ऑफ एनी अदर वॉर हॉट्स और यकीन किसी भी दूसरी जंगी घोड़े की काबिलियत से कहीं ज़्यादा आ लिपिस जैनर स्टालियन को टेरीफाई एनिमी ऑन कमांड और एक लिपिजैनर घोड़ा किसी भी दुश्मन को खौफजदा कर सकता है हुक्म पर इट वुड रियर अप ओवर द बॉडी ऑफ द एनिमी सोल्जर बनीत एंड देन प्रिंक इट्स हूफ्स डाउन टू क्रश हिम ये घोड़ा अपने कदम आगे वाले पाँव ऊपर उठाकर दुश्मन फौजी की बॉडी के ऊपर और फिर उन्हें अपने खुरों को नीचे लाता है और अपने उन खुरों के नीचे ही उस फौजी को कुचल देता है इट कुड फ्लाई थ्रू द एयर किकिंग आउट एट द एनिमी बिहाइंड और ये हवा में उड़ता हुआ भी अपने दुश्मन को पीछे पिछाड़ सकता है द मोस्ट फेमस मूवमेंट्स ऑफ लिपिस जेनर हाउ एवर वर इट्स मैसिव लिप्स सबसे मशहूर हरकत या हरकत एक लिपिसनर घोड़े की हैं उसकी बहुत बड़ी बड़ी छलांगें विच इनएबल इट्स ट्राइड टू स्केप और टू किल हिज एनिमी जो कि उसके सवार को इस काबिल करती हैं कि वो बच निकले और दुश्मन को मार गिराए the end of टू नाव Now we will read थ्री ऑफ of this lesson. You will write all blanks in your textbook. नावाडेज देयर आर लिपिजेनर हॉर्सेज इन वेरियस कंट्रीज अक्रॉस दी वर्ल्ड अपार्ट फ्राम स्लोवेनिया आज कल लिपी जेनर घोड़े मुख्तलिफ़ ममालिक में हैं पूरी दुनिया में लेकिन स्लोवेनिया के अलावा बट दिया फेमस बट दिया मोस्ट फेमस डिस प्लेज आर परफॉर्म पाई इस्पेनिश राइडिंग स्कूल इन वाना लेकिन उनके सबसे मशहूर नुमाइश परफॉर्म की जाती है स्पेनिश राइडिंग स्कूल की तरफ से व्याना में इन ऑस्ट्रिया ऑस्ट्रिया में वैन दे आर ऑन टूर फ्रॉम देयर स्टर्ड फार्म इन लिपिका जब वो टूर करने यानी दौरे पर जाते हैं अपने घोड़ों के फार्म की तरफ से लिपिका में ईच राइडर स्टेज विथ हिज स्टालियन फॉर द होल ऑफ इट्स कैरियर हर एक सवार हमेशा अपने घोड़े के साथ रहता है उसके पूरे कैरियर के दौरान सो टोटल म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग बिटवीन स्टालियन राइडर इज़ बिल्ट अप ओवर इयर्स ऑफ ट्रेनिंग इसीलिए स्टालियन यानी कि घोड़े और उसके सवार के बीच ये बहमी सूझबूझ और समझ पैदा होती है कई सालों के बाद कई सालों की ट्रेनिंग के बाद ड्यूरिंग द डिस्प्ले इस नुमाइश के दौरान द राइडर्स गाइडिंग मूवमेंट्स आर सो स्मॉल दैट डे कैन स्केर्सली बी सीन नुमाइश के दौरान सवार की हदायत की नकलोहरकत इतनी छोटी होती हैं कि ब मुश्किल उसे आप देख सकते हैं विद यर प्राउड हेड्स हेल्ड हाई उनके फ़ख्र के साथ सर बुलंद होते हैं दाइट हॉर्सेस पफॉम एस्टॉन्डिंगली कॉम्प्लेक्स डेलीकेट डांसिंग टू अ वाइटी ऑफ म्यूज़िक वो सफ़ैद खोड़े हैरत अंगेज़ तौर पर पैचीदा और नाजुक डांस के स्टेप्स परफार्म करते हैं मुख्तफ म्यूजिक पर फ्राम राउजिंग मार्चज टू डेंटी माइनट्स जिसमें बहुत तहलका खेज चाल से लेकर नाजुक नाच तक द्लाइमिक्स ऑफ परफार्मस इज़ द एयर्स अब द्राउंड और इस परफॉर्मेंस का अरूज तब होता है जब घोड़े हवा में ज़मीन से ऊपर जाते हैं अ सीरीज़ ऑफ मूवमेंट्स विच हैड बिन यूज टू सच स्पेक्टेकुलर इफ़ेक्ट इन द बैटल सेंचुरीज और कई बहुत सारी नकलो हरकत करते हैं जो कि शानदार इफ़ेक्ट या असर रखती हैं जंग उन सेंचुरीज में जब जंगें हुआ करती थी बिफोर द राइड विदाउट एसटारप्स एज दी हॉर्स सिट बैक ऑन देयर हॉचेस जो सवार हैं वो इसके ऊपर सवारी करते हैं रस्सियों के बगैर क्योंकि घोड़े बैठते हैं पहले अपनी पुश्त पर लिफ्ट देअर फोर लेग्स इन टू दी एयर और फिर अपनी आगे वाली टांगें हवा में ऊपर उठाते हैं एंड देन जम्प फॉरवर्ड ऑन देयर हाइंड लेग्स और फिर आगे जंप करते हैं अपनी पीछे पीछे वाली टांगों की मदद से लिपीजैनर आर इन डी बेलनाज लिपिजैनर घोड़े दर हकीकत एक डांसर हैं दपिटोम ऑफ डिग्नीफाइड ब्यूटी इन मोशन एक खूबसूरत शहकार एक ज़बरदस्त खूबसूरती का मोशन में यानी कि मूवमेंट में डांस करते हुए हिलते हुए दैट्स द एंड ऑफ दिस लैस